Different between Zidex and Brozidex. Zidex न्यूपैक ड्राई कफ रिलीफ मतलब है इसका कि सूखी खांसी में काम करेगा जिसमें मलगम ना आता हो। क्विक रिलीफ ये बहुत बेहतरीन काम करता है, डॉक्टर रेड्डी का है। ये इस समय 191 का है। दूसरा है ब्रोजिडेक्स, इस पे लिखा हुआ है वेट कफ रिलीफ। ये मलगम को बाहर निकालता है। स्पेक्ट ऑफ द स्पूटम, इसका फार्मूला है टार्बोटालिन सल्फेट ब्रोमैक्सिन HCl एंड गुआइफिन सिरप। इसकी MRP इस समय है 172 रुपया।